अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल मॉन्टेसरी लर्न विद फ़न। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं हम अपने आज के लेटर की तरफ। सेंसिटाइज योर हैंड, पुट योर हैंड हेयर एंड ट्रेस इट। ज ज ज। नाउ योर टर्न। सेंसिटाइज योर हैंड, पुट योर हैंड हेयर एंड ट्रेस इट। आप नीचे देख के ट्रेस करें जी। नीचे देखो, डॉट को भी ट्रेस करो जी। क्या है ये? क्या है? ज ज। 12 से ट्रेस करें। आप नीचे देख के ट्रेस करें जी। नीचे देखो, डॉट को भी ट्रेस करो जी। क्या है ये? ज। ओके। ये कौन सा लेटर है? ज। इस चलो चलो अब आप लिखो ओके। 2 फिंगर्स के साथ। डॉट है ना ऊपर, पहले डॉट लगाओ। हाँ, डॉट लगा लिया। अब नीचे लिखो। यस, यहाँ से स्टार्ट करो, यहाँ से नीचे लेके जाओ। कैसे लेके जाता है बोली? क्या है ये? क्या है ये? क्या है? ज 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 जेली। जेली कैसे मूव करती है? ज ज ज ज ज ज ज ज। मम्मा की तरफ देखो, कैसे हाथों ऐसे करो, हैंड ऐसे करो। ज ज ज ज ज ज जेली। ज ज ज ज ज। आगे करो अपने हाथ, यहाँ पे आप करो। ज ज ज ज ज। जेली कैसे हिलती है? कैसे मूव करती है जेली? ज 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 जेली। ज जेली जी। तो ये है हमारी आज की लेटर ज की एक्टिविटी। हमने जेली ड्रॉ की है प्लेट के अंदर, और पहले हम बच्चे से कलर करवाएंगे अपने लेटर ज में, ठीक है। और क्रेयॉन कलर से बच्चा जो है वो कलर करेगा। उसके बाद मैं गम लगा रही हूँ और मैंने स्ट्रिप्स काट के रखी हुई हैं। हम स्ट्रिप्स की मदद से जो है वो जेली बनाएंगे, ठीक है। बच्चे की जो है वो हेल्प लें, आप उसको हेल्प दें भी, और बच्चे की हेल्प से जो है वो सारी एक्टिविटी जो है हम वो कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे जो मैं एक्टिविटीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ, मैं एक आपको गाइडलाइन देती हूँ। आपने जो एज़ इट इज़ मेरे स्टेप फॉलो करने होते हैं, वो साउंड में, ट्रेसिंग में, और जब आप सॉल्ट के अंदर लिखवाते हैं तो आपको सेम जो है वो स्टेप फॉलो करने होते हैं। हाँ, एक्टिविटीज़ में आप अपनी क्रिएटिविटी कर सकते हैं। आप जो मैं लेटर बताती हूँ उसी के अकॉर्डिंग कोई और एक्टिविटी भी करवा सकते हैं, लेकिन उसमें बच्चे की जो है वो पूरा पूरा जो है वो बच्चे की हेल्प हो, बच्चे का पूरा पूरा उसके अंदर कंट्रीब्यूशन हो। इस तरह की एक्टिविटी करवाएं जो फ़न की तरह हो। जैसे मैं एक्टिविटीज़ जो आपके साथ शेयर करती हूँ वो सारी फ़न एक्टिविटीज़ होती हैं। अगर आप ख़ुद भी उसमें कोई क्रिएटिविटी ला सकते हैं तो प्लीज़ कैरी ऑन। बच्चे को जो है वो कोई सी भी फ़न एक्टिविटी, लेकिन अकॉर्डिंग टू द लेटर करवाएं जी। तो ये तो थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आप लोग इसको पसंद करेंगे और इसको अपने बच्चों पे ज़रूर अप्लाई करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।